यूट्यूब चैनल। आज हम बनाना सीखेंगे एक मिनी टेबल फैन। तो उसके लिए मैंने ये एक कार्डबोर्ड का ये बॉक्स टाइप का बना लिया है और एक मैंने ये रोल बना लिया है कार्डबोर्ड का। तो अब हमको इसके ऊपर यहाँ पे मार्किंग कर लेनी है। तो गाइस अब हम इसके हिसाब से यहीं पे मार्किंग कर लेंगे। तो गाइस मैंने मार्किंग कर लिया, पता नहीं आपको वीडियो में दिख रही होगी या नहीं दिख रही होगी। अब हम इसको कट कर लेंगे चाकू की मदद से। अगर आप छोटे हो तो किसी बड़े की हेल्प ले लेना। तो गाइस ये देखिए हमने कट कर लिया। अब ये जो है इसको ये अब हम अच्छे से फिट कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर ग्लू लगा के अच्छे से इसको सूखने के लिए रख देंगे। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये मैंने इसको ग्लू कर दिया अच्छे से। अब हमको एक लेना है मोटर। तो इस मोटर के ऊपर मैंने कार्डबोर्ड चिपका दिया अच्छे से। ये देखिए कार्डबोर्ड लगा दिया। अब हम इसको यहीं पे ऐसे करके टेप कर देंगे। तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने मोटर भी लगा दिया है। अब हमको चाहिए होगा एक प्रोपेलर, और प्रोपेलर हम इसके अंदर लगा देंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं ये प्रोपेलर अच्छे से फिट हो गया है। अब हमको चाहिए एक SPHT स्विच। फिर अब मैं स्विच ले आया हूँ। अब हमको मार्किंग करके कट कर लेना है। गाइस तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये मैंने एक स्विच भी सेट कर दिया। अब हमको करनी है इसकी वायरिंग। मैं वायरिंग कर लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। तो गाइस अब मैंने इसकी वायरिंग कर दिया। अब हमको चाहिए बैटरी। इसमें 2 बैटरी इंक्लूड है, एक छोटी एक बड़ी। तो आप ये दोनों बैटरी हमको फिट करनी है इसके अंदर। गो तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं ये अपना टेबल फैन अच्छे से वर्क कर रहा है। देखिए अब मैं आपको पेपर से टेस्ट करके दिखा देता हूँ। ये देखिए तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। अगली वीडियो तक के लिए बाय बाय। जय हिंद, जय भारत।